जरा सोचो, अगर दुनिया का सबसे खतरनाक न्यूक्लियर बॉम्ब फट जाए, मतलब ऐसा धमाका कि कोई अरे बाप रे कहने से पहले ही वेपर बन जाए। इसका ब्लास्ट इतना खतरनाक है कि 5 किलोमीटर के अंदर जो भी चीज होगी वो लिटरली गायब हो जाएगी। ना एशेस, ना बोन, सिर्फ धुआं। और रुकिए, 50 किलोमीटर दूर खड़ी बिल्डिंग्स भी ऐसे हिलेंगी जैसे किसी ने जोर से डीजे विल बाबू बजा दिया हो। लेकिन इसका बीट नहीं, ब्लास्ट वेव है। इतना बड़ा धमाका होगा कि तुम इसे 100 किलोमीटर दूर से भी देख सकते हो। और जिस जगह ये ब्लास्ट होगा, भाई साहब, वो इतनी रेडियो एक्टिव हो जाएगी कि वहाँ 500 सालों तक मच्छर भी ट्रैवल करने से डरेंगे।